दोस्तों आपने YouTube पर कई ऐसे वीडियो देखे होंगे जहाँ पर स्लाइम बनाने का तरीका बताया होता है, पर आप जब ये स्लाइम जो कि देखने में काफी सेटिस्फैक्टरी, मन को सुकून देने वाला होता है, को बनाने की कोशिश करते हैं तो ये बनता नहीं है। बट ये वीडियो देखने के बाद आपका स्लाइम 100% बनेगा। तो चलिए स्लाइम बनाते हैं। लेकिन इससे पहले दोस्तों अपनी प्यारी प्यारी उंगलियों से लाइक बटन को दबा वीडियो को लाइक कर दे और लाल वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर उस पर भी अपनी कृपा जरूर कर दे। स्लाइम बनाने के लिए आपको लेना होगा कोई भी ग्लू, हैंड क्रीम, लिक्विड सोप, शेविंग क्रीम, हेयर फोम और स्लाइम एक्टिवेटर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर इसमें कलर ऐड कर देना है। गाइस ये जो तैयार स्लाइम है, जब आप इसे यूज करेंगे तब आपको रियलाइज होगा कि ये स्लाइम स्ट्रेस को कितना कम कर देता है। वीडियो अच्छा लगा है तो जय हिंद कमेंट जरूर कर दें।